हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप? मस्त रहो, स्वस्थ रहो, खुश रहो। तो गाइस मैं आया हूँ अभी अपनी छत पे थोड़ा एक्सरसाइज कसरत करने के लिए, क्योंकि ज़िंदगी में थोड़ा फिट होना भी बहुत ज़रूरी है। तो शुरू करते हैं आज का व्लॉग। जय श्री गणेश। और ये बंधु हॉट वाटर पीते हुए सुबह सुबह का मजा लेते हुए गर्म पानी बहुत अच्छा होता है, हमें सबको पीना चाहिए। कह रही है गर्म पानी पीना सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, गर्म पानी पीना चाहिए। ये देखिए अगर आपको फिट रहना है तो हमारी बालकनी से नीचे का नज़ारा। सामने स्कूल है, यहाँ पे मैं कभी पढ़ा करता था। गाइस मेरे दोस्त आ गए हैं नाश्ता करने के लिए। इधर देखो, लो नाश्ता कर लो। पापा जी का फ़ोन आया सीधा गांव से। यहाँ पे खाने बनने की तैयारी हो रही है और आरव को आ रही है नींद। आरव थोड़ी देर में सोने वाला है। आरव, आपको नींद आ रही है? गाइस टीवी पे एक हॉलीवुड फिल्म आ रही है, एक्शन वाली। टीवी थोड़ा बीमार चल रहा है, टीवी को थोड़ा खांसी हो रही है। देखिए टीवी खांस रहा है। माँ जी प्रणाम। बात ठीक ठाक, आप ठीक हो? अच्छा, वीडियो बन रही है, वीडियो ब्लॉग बन रहा है, यूट्यूब पे डालेंगे। अब आप फेमस होने वाले, वायरल होने वाले हो आप। ये है मिस्टर विपुल रावत, उत्तराखंड के रॉक स्टार। तेरी वीडियो बन रही है। ये मेरे नए नए सब्सक्राइबर बने अभी भी उत्तराखंड से। आरव खा रहा है खाना। अभी थोड़ी देर पहले आरव के नाना नानी और मामा जी का फोन आया था गांव से, वीडियो कॉल। हाँ, नानी ने भी किया था। हाँ, नाना नानी और मामा जी का फोन आया था आरव के गांव से। और ये बंधु देख रही है नाटक कलर चैनल पे। और गाइस प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना, प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब एंड लाइक एंड सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, शेयर। ओके गाइस, आज का वीडियो यही एंड करते हैं और कल मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। ओके गाइस, गुड नाइट, बाय।